Hi everyone, today is our 11th mock test paper और आज हम start करने वाले हैं एक new topic जो कि UGC NTA NET exam में काफ़ी important है and काफ़ी direct questions आते हैं इस topic से, that is polity. Polity से हमेशा 2 से 3 question आ जाते हैं and काफ़ी direct question आते हैं and plus बहुत ही specific topic से question आते हैं, like parliament से आ जाएगा, President, CM, Governor, Supreme Court, Constitution of India, Fundamental Rights, DPSP. तो इसमें कुछ ही sections हैं जो कि हमें पढ़ने हैं and these topics we can easily prepare for UGC NTA NET exam. And do not forget to join our Telegram and WhatsApp groups जहाँ पर हमें बहुत बच्चों ने बोला है कि Polity के लिए videos बनाइए, Polity में MCQs चाहिए उनको, so इसलिए ये videos हम बना रहे हैं. And this video will be divided on 2 sections जो कि मैं आज लूँगी and कल भी हम इसे continue करेंगे. So 5 questions today and 5 questions will be for tomorrow with proper explanations. So do join our Telegram group, jiska link hamare description box mein hai. So let's start the MCQs. So the first question is on fundamental rights. So let's see. Question 1 is, who is the custodian of fundamental rights? Fundamental rights ka custodian kaun hai? Humse pehla question pucha gaya hai. So first of all, fundamental rights jo hai constitution ka ek bahut important part hai and fundamental rights ke jo article hai that are 12 to 35. So now, first of all, it is very important for you to know the meaning of the question ki humse question mein pucha kya gaya hai. So yahan pucha gaya hai ki fundamental right ka custodian kaun and custodian se hum kya samajhte hai. Custodian means ki responsibility for protecting the rights. Kiski responsibility hai humare rights ko protect karna. For example, if my right to liberty, right to freedom of speech and expression, agar ye mera right jo hai wo violate ho raha hai, to main kiske paas jaungi ki mera right violate ना हो, who will be the one who will protect my right so that ये violate ना हो, so this will be Supreme Court will be the one. So इसका answer है Supreme Court. Supreme Court is the one who protects our fundamental right which is clearly declared under Article 32. Under Article 32 में ये चीज clearly बोली गई है कि it is the Supreme Court जो कि हमारे right को protect करता है, जिसमें ये statements भी आती हैं. Fundamental rights are enforceable. Fundamental rights जो हैं वो enforceable हैं. That means to keep in force. Fundamental rights हमेशा force में रहेंगे. और अगर इन्हें कोई violate करने की कोशिश करेगा, अगर इन्हें कोई आपके rights को छीनने की कोशिश करेगा, this will be protected by the Supreme Court. And the second line is they are part of basic structure of the Constitution. These are the part of the basic structure of the Constitution. ये हमारे Constitution के basic structure का part है. And सुप्रीम कोर्ट उसको प्रोटेक्ट करता है स्पेसिफिकली. ये हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है, ये उसका पार्ट है कि सुप्रीम कोर्ट हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करेगा, फंडामेंटल राइट्स को. सो अगर ये क्वेश्चन आता है कि हु इज द कस्टोडियन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, योर आंसर विल बी सुप्रीम कोर्ट. दैट सुप्रीम कोर्ट इज द कस्टोडियन ऑफ फंडामेंटल राइट्स. सो नाउ द सेकेंड क्वेश्चन इज, इन द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट डैश इज de facto authority while dash is de jure authority. तो यहाँ पूछा गया है कि parliamentary form of government में कौन सी ये वाली authority होती है and कौन सी ये वाली authority होती है. So first of all, it is very important कि हमको इनके meanings पता हो कि इन दोनों words के meanings क्या हैं. So first of all, let me tell you, de facto means situation exists in reality even if not legally recognized. ये situation reality में एग्जिस्ट करती है, ये चीज़ जो है वो रियल में है, अगर वो चाहे लीगली मेंशन हो या ना हो. डे फैक्टो का मीनिंग ये होगा एंड डे जोर का मीनिंग क्या होगा, इट इज़ लीगली रिकग्नाइज बट वी डोंट नो कि ये रियल में एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं. सो यहाँ पूछा गया है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ये दोनों किसको बोला जाता है, ये जो सिचुएशंस हैं ये किसके लिए बोली गई हैं. सो लेट सी दी ऑप्शंस, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट गवर्नर, प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर. तो यहाँ पर ये 4 ऑप्शंस हैं. सो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अगर देखा जाए, इट इज़ द पीएम जिसके पास रियल पावर होती है, वो चाहे लीगली लिखा हो या ना लिखा हो, बट अगर हम रियल में देखें कि क्या एग्जिस्ट करता है, दैट इज़ द प्राइम मिनिस्टर जिनकी पावर जो होती है वो रियल में रूल करती है. एंड प्रेसिडेंट जो है वो एक नॉमिनल हेड है, बोलने के लिए वो हेड हैं, ही इज़ द कॉन्स्टिट्यूशनल हेड, ही इज़ द नॉमिनल हेड, बट जो मेन पावर जिसके हाथ में है रियलिटी में, दैट इज़ द प्राइम मिनिस्टर. एंड जो लीगली जिसको दिया गया है, दैट इज़ द प्रेसिडेंट. तो यहाँ आंसर क्या होगा, प्राइम मिनिस्टर,
precedent. Why? Because situation exists in reality, even if not legally recognized. This goes for Prime Minister. De facto jata hai Prime Minister ko ki ye situation jo hai, jo unki power hai, wo real mein exist karti hai, wo chahe legally likhi ho ya na likhi ho. And de jure, jiska meaning hai legally recognized, but doubt in practice exists in reality. Jiska exist mein hone ka doubt pura hai, ki President ki power hai ya nahi hai, because he is the nominal head. So ye jata hai President ke liye. To yahan answer kya hoga? Prime Minister, President. Now the third question is, when was the word sovereign added to the preamble of our constitution? Hamare constitution mein, hamare constitution ke preamble mein sovereign word kab add hua? Yahan question hai. So first of all, sovereign ka meaning kya hota hai? A sovereign means a state plus defined territory plus its own government plus power of its own to rule, खुद अपनी country को rule करने की power होना, दूसरी country में dependent ना होना कि हमारी country है तो हम उसे खुद rule करेंगे, and recognition by other sovereign states कि you are also a sovereign country. So these are the main points which come under sovereign. तो sovereign का meaning क्या हुआ? A state, defined territory, own government, own power to rule, recognized by other sovereign states. तो यहाँ बोला गया है कि ये जो सारा meaning है जो हमने आपको बताया है, ये जो sovereign word है, ये preamble में कब आया constitution के? तो देखिए, जब preamble को adopt किया गया था, तभी ये चीजें इसमें आ गई थी. Sovereign word जो है, तभी add हो गया था. And this is a very common sense thing कि जो sovereign का meaning है, एक कंट्री का जब प्रेम्बल बन रहा है, जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है, ये चीजें उसमें तभी ऐड हो जाती हैं, बिकॉज़ विदाउट दीज थिंग्स अ कंट्री कैन नॉट बी कॉल्ड इंडिपेंडेंट. अगर जिस कंट्री में डिफाइंड टेरिटरी ना हो, ओन गवर्नमेंट ना हो, ओन पावर टू रूल ना हो, वो कंट्री नहीं हो सकती. सो सॉवरेन जो वर्ड है, सिंस इट्स एडॉप्शन, तब से ही है. So it's a very common sense type of a question that ये जो चीज़ें होती हैं, ये state के लिए most important चीज़ें हैं. तो जब हमारा constitution बना और जब उसमें preamble लिया गया, तब से ही sovereign word उसमें added था. तो यहाँ पर देखा जाए तो A आपका answer होगा. Now the fourth question is match the following. अब यहाँ पूछा गया है match the following, जिसमें list one, list two में हमें supreme court की जो writs हैं वो दी गई हैं. These writs are very important. इनसे exam में question बहुत आता है. और यहाँ क्या दिया है हमें? यहाँ हमें writs के नाम दिए हैं और दूसरी side writs की definitions दी हैं, जो कि हमारे article 32 में आता है. तो सुन रहा हूँ, let's see. Mandamus. So mandamus को क्या बोला जाता है? Mandamus को बोला जाता है V command. V command का meaning क्या है? अब it's an order from court to any government or subordinate court. V command का मतलब है जब supreme court या फिर जो highest court है, वो जब order देते हैं अपने से junior courts को या फिर कोई government को, that is called V command. So mandamus का answer क्या होगा? V command. Now the second one is certiori. Certiori का meaning क्या होता है? To be certified. And उसका meaning क्या है? It is a process of judicial review by higher court. जब higher court judicial review करते हैं lower courts के decisions को, उनको देखने के लिए, that is called to be certified. तो इसका meaning हुआ to be certified. Third one is habeas corpus. तो habeas corpus का meaning क्या है? To have body of. एंड इसका मीनिंग क्या होता है? अब रिपोर्ट ऑफ एन अनलॉफुल डिटेंशन, एक ऐसे डिटेंशन की कंप्लेंट करना, उसकी रिपोर्ट करना जो कि आपको अनलॉफुल लग रहा है, दैट इज कॉल्ड हैबियस कॉर्पस, टू हैव बॉडी ऑफ. नाउ द फोर्थ वन इज प्रोहिबिशन. प्रोहिबिशन का मीनिंग है टू फॉरबिड. दैट मीन्स An order from Supreme Court to a lower court to seize. Supreme Court का जब order होता है lower court में to seize, that is what we call to forbid. तो ये जो है पांचों के जो पांचों writs हैं, ये उनमें से चार writs जो थे, ये उनके meaning है. And जो fifth writ है, that is by what warrant, that is क्यों वारंटो. तो जो फिफ्थ रिट्स है जो कि यहाँ पर हमें ऑप्शन में दिया है लिस्ट टू में, इसका क्या है? क्यों वारंटो. सो ये जो पांचों रिट्स हैं, ये एग्जाम के लिए बहुत जरूरी हैं, इनको पढ़ के जरूर जाना है, इनसे क्वेश्चन हर एक दो साल में जरूर आता है. सो दीज वर द रिट्स. नाउ द फिफ्थ क्वेश्चन इज, हु वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. कॉन्स्टिट्यूएंट
असेंबली के प्रेसिडेंट कौन थे, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बिठाई गई थी, यहाँ पूछा गया है कि उसके प्रेसिडेंट कौन थे। तो ये वाले क्वेश्चन का आंसर आप मुझे देंगे कमेंट सेक्शन में, एंड आई विल गिव यू अ हिंट। मैं आपको एक हिंट दूंगी फॉर दिस क्वेश्चन, द वन हु वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली, ही वॉज ऑल्सो द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो ये आंसर आपको मुझे बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। सो ध्यान से सुनिए फिफ्थ क्वेश्चन, हु वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली, कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली का प्रेसिडेंट कौन था। जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली का प्रेसिडेंट था वो इंडिया का फर्स्ट प्रेसिडेंट भी था। तो आपको मुझे बताना है आंसर इन चारों ऑप्शन में से, जो कि है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लॉर्ड रिपन, महात्मा गांधी एंड एम एन रॉय। सो ये थे पांच क्वेश्चंस। सो नाउ लेट्स सी व्हाट आर दी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर पॉलिटी, पॉलिटी के लिए क्या क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है फॉर यूजीसी एनटीए नेट एग्जाम। सो द फर्स्ट टॉपिक इज कॉन्स्टिट्यूशन, और कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या पढ़ के जाना है, फंडामेंटल राइट्स, शेड्यूल्स, डीपीएसपी, अमेंडमेंट्स, प्रेम्बल। सो दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फ्रॉम कॉन्स्टिट्यूशन। सेकेंडली पार्लियामेंट, पार्लियामेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पॉलिटी सेक्शन एंड स्पेशली फॉर दो स्टूडेंट्स फ्रॉम पॉलिटिकल साइंस, ये आप लोगों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं फ्रॉम गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स सेक्शन, दैट इज कॉन्स्टिट्यूशन, पार्लियामेंट। पार्लियामेंट पर सब पढ़ना है, मोशंस पढ़ने हैं, लोकसभा, राज्यसभा, सब पढ़ना है, फंक्शंस ऑफ पार्लियामेंट पढ़ने हैं, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ द थर्ड इज पीएम, प्रेसिडेंट, गवर्नर, सीएम, इनसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, फंक्शंस ऑफ प्रेसिडेंट, फंक्शंस ऑफ पीएम, फंक्शंस ऑफ गवर्नर, एन इलेक्शन ऑफ सीएम, इलेक्शन ऑफ गवर्नर, ये बहुत क्वेश्चन आते हैं। सुप्रीम कोर्ट पढ़ के जाना है, सुप्रीम कोर्ट के फंक्शन, सुप्रीम कोर्ट में जुडिशियल रिव्यू, आर्टिकल्स, दीज थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। देन कम्स कमिटीज, कमिटीज आर आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, कमिटीज से क्वेश्चन बहुत आता है। अमेंडमेंट्स, अमेंडमेंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यूजीसी एनटीए नेट एग्जाम, ये जरूर पढ़ के जाएं। अमेंडमेंट्स में हो गया 42nd अमेंडमेंट, 44th अमेंडमेंट, 73rd अमेंडमेंट, 74th अमेंडमेंट, 82nd amendment, 86th amendment, 93rd amendment. So these amendments are very important for UGC NTA NET exam, for paper 1 and also for political science if you see subject paper 2. So this was the first MCQ for Polity. So we have solved 5 questions from Polity part 1 and kal hum solve karenge baki ke 5 questions Polity ke. So see you all tomorrow with another set of 5 questions from Polity. And do not forget to join our Telegram group and WhatsApp groups, जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And also to know about the courses and exams related to UGC NTA NET, you can always click the link जो कि आपके स्क्रीन में राइट साइड आपको मिल जाएगा। Thank you for watching the video, subscribe to our channel and press the bell icon. Thank you.